ये आप देख रहे हैं, ये हमारे मकान का छत जो गिरा हुआ है। कल रात को जो ज़बरदस्त तूफान आया था, उसकी वजह से पूरा ये छत हमारा गिरा हुआ है। ये देखिए आप, बिल्कुल ये छत के नीचे कुछ मेवे के दरख्त भी आ गए हैं। ये बैक साइड में इस हवा ने इनको धकेल दिया। ये बिल्कुल पूरा छत उड़ गया है, पूरा नुकसान हो गया है। और ये आप देखें जैसे किसी ने तोड़ के रख दिया हो। ये सारा बिल्कुल बर्बाद हो गया है।